तीसरा है लहसुन। बहुत ही कॉमन है और बहुत आसान है, और अगर कश्मीरी लहसुन मिल जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। लहसुन को अपने डेली खाने के इस्तेमाल में ज़रूर शामिल करें। इसका तरीका ये है कि आप खाने के बाद एक छोटी कली लहसुन की ज़रूर चबा चबा के खाएं, चाहे उसके बाद आप कुल्ली कर लें हल्के गुनगुने पानी से, पर इसके आपको बहुत फ़ायदे मिलेंगे। आपके फेफड़े, आपके ब्रोंकाइटिस बहुत बेहतर हो जाएंगे। और आपको अगर बार बार बलगम आता है और बलगम नहीं निकल पाता है और बहुत ज़्यादा म्यूकस कफ जम जाता है, तो उसमें फौरी तौर पर आपको फ़ायदा मिलेगा।